चलिए आइए देखते हैं दोस्तों कि अगर एक जानवर और एक सब्जी को मिला दिया जाए तो क्या देखने को मिल सकता है। जैसे कि ये सांप और एक मिर्च अगर मिल जाए तो वाओ, क्या इमेज बनकर के आई है। कितनी इंटरेस्टिंग इमेज है, आप पहचान नहीं पाते हो। इसी तरीके से देखिए बंदर कितनी अच्छी खेलियाँ खेल रहा है, कितना मस्त लग रहा है। और इसकी हाइब्रिड इमेज तो कुछ और ही इंटरेस्टिंग बनकर के आई है। इसी तरीके से ये मशरूम पर मगरमच्छ जैसे चढ़ा हुआ है, कितना अच्छा लग रहा है। और इसके हाइब्रिड इमेज वाओ कितनी मस्त लग रही है। ये भालू इस आलू से खेल है और इसी तरीके से इसकी हाइब्रिड इमेज देखेंगे तो वाह। चलिए आइए देखते हैं दोस्तों कि अगर एक जानवर और एक सब्जी को मिला दिया जाए तो क्या देखने को मिल सकता है। जैसे कि ये सांप और एक मिर्च अगर मिल जाए तो वाओ, क्या इमेज बनकर के आई है। कितनी इंटरेस्टिंग इमेज है, आप पहचान नहीं पाते हो। इसी तरीके से देखिए बंदर कितनी अच्छी खेलियाँ खेल रहा है, कितना मस्त लग रहा है।